अरेका ग्रेप्स जो, तो दिस क्रॉप इज वेरी फेमस फॉर द यूज इन द च्यूइंग पर्पसेस. अरेका नट आल्सो च्यूइंग इज इन बेटल, दैट इज आल्सो कॉल्ड द बेटल नट. So the areca nut that is to cultivate it primarily for its kernel obtained from its fruit. Okay, so botanically the fruit is drupe. Drupe may classified as fruit star that is used for the chewing purposes. That is tenderized or portioned from it. It is to call the shupari or beaten nut. ठीक है, आप देख रहे हैं shupari ऊपर रखा हुआ है. So the areca nut stand as and the backyard crop to that is are 14.01% found in the areca nut has to stimulant, that is to stimulant hai after then to use in the shupari on the battle or the pan ke sath isko use karte hain to the human being to have to stimulate. To stimulation hai stimulant that is to presence of areca that is arecotin. Theek hai, 0.1% hota hai, that is a stimulating agent. Botanically that is to areca that to areca se hai to 32 of the chromosome number belong to that is originated to Indonesia. Theek hai, so the history going to the history of areca nut, that is to areca nut is not to native crop of India but is the areca is a Malayalam language word that is to means of the cluster of the nuts. Cluster mein iske nuts aate hain. On the basis of this cluster of the nuts this name is to the areca nut. So that is to Malayalam language word. ठीक है, it is generally believed to the native to the Malaysia and Philippines. There it is to grown in the many varieties or that is to it is tropical crop and they are mostly grown in the coastal zone. Coastal zone में growing होता है to which grows from the West Indies or to the east coast of the Africa and to the Bangladesh, China, Sri Lanka and Malaya. ठीक है, so the practice of the chewing the areca nut is to attribute to the Vietnam in Malaysia and it was to the south east that to the crop spread to the Asia and India. Okay, so here it is to cultivate it is the best crop and to have to marketing value is the high due to have to the presence they are mostly they are used in the battle. So it is to conjecture that to ancient Indian literature to provide it information of the betel nut and to the domestication. Hello sir. Okay? So Indian Ayurveda they have to Texas so, also refer to the areca nut as a traditional medicine. So ek baar hum fir apne aap ko link kar dete hain so that to any students is the bit for so that to link for you and to come from discussion to continue your lecture. So that is to use Indian is also noted for the Vedic period. It was to describe the word that Tambola in the ancient Indian community. Hello. So they too extensively used in the Hindu religions, right to the birth and marriage and reproduction, and also in the different ceremonies related to the Hindus, offered to the guest as the mark of the hospitality, and is to offer to the good for the venerations and from the tambola, which is to consist of the one areca nut placed over the two betel leaves. Okay. So that is to betel nut and its tradition to the chewing. We have mostly the tradition of the betel nut. So chewing a mixture of the areca and to the betel leaf. It is the tradition to custom of the day. That is to ritual which is to date back thousands of years from the South Asia and Pacific. हजारों सालों से लोग पान खा रहे हैं. You know very well to have to. उसमें क्या होता है कि जो बेटल की लीफ के साथ साथ इसमें शिपाड़ी के भी रखते हैं. द ट्रेडिशन दैट इज की ओनली द पर्पज फॉर दैट इज टू जैसे बेटल है पान का लीफ है दैट इज टू द फंक्शन टू प्योरिफिकेशन ऑफ द ब्लड. बट इन अरेका नट है टू यूज द सीट एंडोक्रॉप दैट इज टू हैव द फंक्शन फॉर दैट इज टू स्टिमुलेशन. स्टिमुलेट का काम होता है दैट कंटिन्यूस टू हैव टू द इम्पोर्टेंट पॉपुलर कल्चरल एक्टिविटी इन मैनी एशियन ओशनिक कंट्रीज. ओके, so it is to many countries that is betel nut is served to the guest to the home and other places. Guest वगैरह आते तो पहले पुराने समय में क्या था लोग गेस्ट आते तो सबसे पहले स्वागत पान से ही करते थे. ठीक, आज भी ब्याह शादी में पान खिलाया जाता है और आपके जो भी धार्मिक फंक्शंस होते हैं उसमें इसकी सुपाड़ी को रखा जाता है. और तो जो जो पंडित लोग होते हैं तो उसमें उसको एज ए शुभ मानते हैं. ठीक, it is not to none for about the chewing of the betel nut came about it is to identify widely used for the
4000 share of the more. So the betel nut is also used in the some countries for it, the medicinal purposes. It is the aphrodisiac properties of this one. So that is, betel nut is also used for the wedding, for the actual ceremony, or the asking the that is families to hand to the marriage. So the betel nut is very important for the last few years. So. So you have to see here the total overall the plants. So the patla size stem hota hai, जैसे आपने देखा होगा कोकोनट का मोटा होता है, ठीक है, और फेन पाम होता है वो भी मोटा होता है, आपका जो ना ताड़ी वगैरह का जो होता है वो मोटा होता है, बट इसका स्टेम लचीला भी होता है और एक बार चढ़ जाता है इस पर जो कलेक्ट करने वाला फार्मर्स, तो सारे पूरे फार्म पे कलेक्ट करके तभी उतरता है, तो इसको लचीला होता है, एक से पाम से दूसरे पाम, दूसरे से तीसरे, तीसरे चौथे अरे का नट पे वो ट्रांसफर होता रहता है। बॉटनिकली फ्रूट ग्रुप है, इसको ऊपर से इसको एंडोकार्प जो है हमें यूज करेंगे, सुपारी, एंडोकार्प को हम सुपारी के रूप में यूज करते हैं, ठीक है ना। सो दे हैव टू द मोर ऑफ स्टूडेंट्स टू कैट एंड आफ्टर देम टू कैट एंड So that is the only nutritional value of the areca nut per 100 gram of the weight. Carbohydrate 46.2 milligram होता है, protein 4.2 milligram, fat 4.2 milligram, calcium 48 milligram होता है इसमें, phosphorus 190 milligram होता है, iron 1.4 milligram, vitamin A trace amount में पाया जाता है, vitamin B6 is the trace amount, energy in the calories 245 k calorie energy they are available for 100 gram of the weight if you are eat, okay? So the statistical of the areca nut, that is India is the largest producer and consumer of areca nut, so it's very important for this one. So area is 57% and the world production of 50% of the overall of the production of the areca nut, okay? So near about 90% of areca nut production comes from the Karnataka, 50% alone Assam and Kerala, okay? So that is to small extent to the Tamil Nadu and Meghalaya, West Bengal, Maharashtra. That is to export country is the Nepal, UK, Singapore and Maldives. Sir, recording चल रही है, आपने कोई? Some export country. Phone कर लो. So here are to the ton production of the area and production of the region. That to 2001 India, Indonesia, China, Bangladesh, Myanmar, Malaysia, they have to all countries. Sir, बच्चों को माइक नहीं कर रहे हैं। China and Bangladesh, Myanmar, Thailand and Malaysia. Percent of production alone. Sir, we speaker कर रहा है। माइक म्यूट की बात नहीं। Area is found in this. Mute all. After that, Indonesia 70%, China 8.5%, Bangladesh 13.01%. And Myanmar 5.86%, Thailand 2.35%, Malaysia that is 0.25%. This is in the case of that is 2001 of the data. Same data is come to the area in 2009, that is to 54% of area, they increase the area in India, and 7.13 in the Indonesia, China is 8.08, Bangladesh that is 10.82, Myanmar that is to 4.93, and Thailand 2.19, and Malaysia is 0.1. Okay. So production also have to the increase 56% compared to the 52% of the India. So the comparison data to you see after then to up to 2019-20 the new data have to in your Google website. Okay. So that you see here 250.23% India is have to largest area in production in the India after then to Myanmar, Indonesia, Bangladesh, China. Okay. Hello. हाँ ठीक है, अलग कर रहा हूँ मैं, ज्वाइन तो सबको करा दिया हूँ, हाँ चलिए कर दिया हूँ, ठीक है, हाँ यहाँ आ जाएगा तो मैं कर दूंगा, हाँ ठीक है, और कोई रह गया सबको, हाँ नहीं जब मैं आपका आ रहा है ना मेरे को सुनाई दे रहा है, ठीक है ठीक है, कंटिन्यू फ्री है आप लोग, मैं दोनों ले रहा हूँ क्योंकि हमने आधा क्लास उसको दे रखा है ना, मंडे को मैं सिर्फ क्लास लेता हूँ, ट्यूजडे को क्लास मैंने, आपको है क्लास का इसमें, मेरा क्लास है ना इसमें, मेरा भी है क्लास, आपको ग्रुप छोटा होगा तो मेरा ग्रुप छोटा, तो आप उसको ले लो, मैंने तो ये क्योंकि मेरे पास इसका जो अपने डॉक्टर था ना चेयरमैन जी उसका क्लास था, हम लोगों ने दोनों ने शिफ्ट कर लिया, ठीक है, तो इसे मैंने मंडे ले लिया, ट्यूजडे इसको ले लिया,
तो ट्यूजडे जो भी क्लास पढ़ेंगे ये करेगा। तो आपका इसमें क्लास क्या ग्रुप बन गया है? मेरा ग्रुप वन का था सर। अब आपने सारे कनेक्ट कर लिए क्या? हाँ कनेक्ट हो गया है। तो बताओ फिर अगले बार में आप ले लेना होता है। चलो फिर मैं नेक्स्ट मैरिज मैं ये बात बता तो मैं बता देना मेरे को तो मैं अगले मंडे में आपको दे दूंगा पूरा। ठीक है तो लेक्चर में क्या क्लास डॉक्टर अनुगा भी था इसमें ग्रुप में तो मंजीत से मेरा कोलोबरेशन हुआ था तो मंजीत का भी इसमें क्लासेज ऐसा कर दिया है ना क्लासेज अब ऑनलाइन में तो एक बार भी सारे बच्चे सुन लेते हैं ऑफलाइन में क्लासेज में ग्रुप के तो ऑफलाइन में बात अलग हो जाती है। हेलो हाँ जी आप एंट्री तो मैंने यहाँ से तो कर रखा है हमारे पास आएगा मैं एंट्री कर देता हूँ। क्या नाम है आपका? हाँ तो मेरे पास जो एडमिट एंट्री करने के लिए आता है मैं उसको एंट्री कर देता हूँ। ठीक है ना? हाँ आप एंट्री के यहाँ मांगेंगे तो हम दे देंगे आपको। ठीक है तो कंटिन्यू द क्लास दैट टू टू प्रोडक्शन डाटा ऑफ द रेका 2017 का है ये डाटा 50.23% अलोन टू इंडिया प्रोड्यूस द एरिया एंड द टू प्रोड्यूसर ऑफ द अरेका नट। ओके सो हियर आर टू सी द प्रोडक्शन यील्ड क्वांटिटी ऑफ द अरेका नट इन द वर्ल्ड दैट इज टू 2016 तक का डाटा है टू सी हियर द बल्क प्रोडक्शन अरेका नट एंड बल्क एरिया हार्वेस्टेड अरेका नट टू बोथ डाटा है टू सी हियर so that is to bulk production area to increase few last decades so up to the increase to and in the you see here to the two lines blue lines and red lines red line to show the world production areca net blue line to show the world areca harvested areca net okay so up to you see here to areca net production to increase last few decades okay here to see here to the different chewing form of the areca nut areca bahut important hai aapke liye aur theek se areca nut hai dried hai aur baked hai two condition hai to paan masala mein gutka mein aur supari mein hum dried ka use karte hain theek hai aur betel point mein hum baked areca nut ka prayog karte hain so they are classified into two groups dried areca nut and baked areca nut to isme mostly kya zyadatar jo 80 to 85% pan masala jo gutka supari aur dharmik ceremony jo aapki hoti hai hindu ceremony mein jo dharmik sthal hote hain wahan par bhi supari ka bahut zyada prayog kiya jata hai botany mein if you go to the botany of this one monoecious plant hai that is the male and female flowers in the same plant ek hi paude par dono paaye jate hain inflorescence spadix usko hota hai स्पेडेक्स जितने भी पामेसी ग्रुप के हैं सारे के सारे स्पेडेक्स ग्रुप इसमें पाया जाता है यानी मेल एंड फीमेल बोथ फ्लावर दे आर फाउंड इन द सेम इन्फ्लोरेसेंस दैट्स कॉल्ड द स्पेडेक्स एक ही इन्फ्लोरेसेंस होते हैं इसको हम स्पेडेक्स बोलते हैं। ठीक है तो आ जाते हैं एक बार में आप टाइमली अटेंड किया करो टाइमली अटेंड नहीं करते तो भी दिक्कत आती है ना तो इन्फ्लोरेसेंस आपको दे स्पेडेक्स और किसका होता है बनाना का भी स्पेडेक्स इन्फ्लोरेसेंस होता है। ठीक है मेल एंड फीमेल फ्लावर्स दे आर सिसाइल विद टू होल्स इन द पेरियंथ पेरियंथ में दो चक्र में ही होता है मेल फीमेल का। ठीक है फ्रूट्स मोनोकल्परी बेरी बट बेरी ना होकर इसका ड्रूप है। ठीक है क्योंकि इसमें एक्सोकार्प मीजोकार्प एंडोकार्प थ्री ग्रुप में बटा गया तो यहाँ थोड़ा सा आप करेक्शन कर लेना सिंगल सीडेड नट बोल सकते हो उसको क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है तो हनी भी इज द चीफ पॉलिनेटर ऑफ दिस क्रॉप। ठीक है आप देख रहे हैं ये बंच लगा हुआ है स्पेडेक्स है जिसमें बहुत सारे लॉट ऑफ अरेका नट के फ्रूट्स आप लगेंगे और इसके एक साथ एक नर्सरी का भी दिखाया गया है कि हाउ कैन यू गेट इट ग्रो ऑफ अरेका नट। तो ये पतला स्टेम होता है बट हार्डी होता है और लचीला भी होता है। इसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट अगर हम इसकी तरफ देखें तो अरेका नट कंटेन ए लार्ज नंबर ऑफ एल्कलॉइड्स दैट इज टू बिलोंग टू द दैट इज टू पाइपरिडीन सीरीज के अंदर क्लासिफाइड किया गया है। दैट इज अरिकोलीन होता है 0.1 से लेकर 0.5% अरिकेनिन होता है और गोवेशिन होता है और दैट इज अरिकेडीन होता है एंड गोवेकोलीन होता है एरिकोलेडीन होता है कोलीन होता है ये दिस इज ऑल हैव टू द केमिकल एल्कलॉइड्स दे आर ऑल हैव टू स्टिमुलेंट्स स्टिमुलेशन काम करते हैं दैट टू स्टिमुलेट योर एनर्जी एनर्जी को स्टिमुलेट करते हैं जैसे सच लाइक टोबैको वगैरह भी इसमें ये होता है स्टिमुलेंट होते हैं टी वगैरह कॉफी वगैरह स्टिमुलेंट होते हैं तो ऐसे ही ये स्टिमुलेंट होता है। ठीक है
अरी को लेने आप देख रहे हो केमिकल स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया गया है। अरीका नट आल्सो कंटेन द फैट 14% एंड एमोर्फस रेड टैनिंस आल्सो कॉल्ड एज अरीका रेड दैट इज फ्लोबेफीन एंड नेचर दैट इज 15%। ओके तो द क्लाइमेट एंड सॉइल में अरीका नट इज द टिपिकल ट्रॉपिकल प्लांट। दे आर सोन और ग्रोन द कोस्टल लाइन ऑफ द सी दैट इज टू अल्टीट्यूड दे आर इजीली टू बी ग्रोन इन द 1000 मीटर ऑफ द सी लेवल and mostly they are conformed to the 20 degree north and south they have to grow on the areca nut. Okay, so that is to ranges they have rainfall that is to 1000 to 5000 mm rainfall the best forest cultivation. So the temperature ranges from 14 to 36 degree centigrade that is to best one for soil. Lateral soil is best for its cultivation. So soil should be deep and well drained soil is best for its cultivation. So slightly acid soil is the perfect for its cultivation. There are some varietal description here. So पहले तो हम first of all तो कुछ student line पर हैं, उनको link कर देता हूँ। allowed कर रहा हूँ यहाँ पे admit के लिए आता तो मैं admit कर दे रहा हूँ उनको। तो उसके चैनल फ्रॉम यहाँ पे मेरे पे जो भी आ जाता है मैं उसको ये कर रहा हूँ, मैं दिखाता हूँ, ये अभी आया हुआ है व्यू फॉर ऑल दिखाई दे रहा है, ये व्यू फॉर ऑल, ये एडमिट कर दिया, एडमिट हो गया। हाँ तो मैं करता रहता हूँ, वो आते रहते मैं जोड़ते रहता हूँ उसमें। मैंने बोल दिया है सर, हाँ हाँ ठीक ठीक है ओके। तो कंटिन्यू करते हैं, तो दैट इज वैरायटल डिस्क्रिप्शन ऑफ अरेका नट। यू हैव टू मंगला इज द वैरायटी दैट इज टू बिलोंग टू हैव टू द प्रेफर फॉर द चाइना टू द यील्ड पर प्लांट इज टू यील्ड इज द 10 केजी। ओके तो मंगला सुमंगला श्रीमंगला मोहित नगर कालीकट एंड 770 दे आर हैव टू द वैरायटी ऑफ द अरेका नट। सुमंगला इंडोनेशियन वैरायटी है तो 70.25 केजी पर ट्री इसका प्रोडक्शन है। श्री जय सिंगापुर के लिए है 15.63 के जी है। मोहित नगर वेरी इंपॉर्टेंट वैरायटी है, हाईली प्रोड्यूस 3.7 के जी एंड दैट इज इंडिजीनियस है वैरायटी। एंड कालीकट 17 दैट इज रिकमेंडेड फॉर द अंडमान के लिए 4.34 के जी है। और 717 दैट इज द सिरसी एंड कर्नाटक के लिए बेस्ट फॉर द कल्टिवेशन 4.60 के जी पर ट्री है। सम डिस्क्रिप्शन एक एक वैरायटी का डिस्क्रिप्शन भी मैंने यहाँ पर रखा हुआ है जिससे आपको वैरायटी को आइडेंटिफिकेशन में नो प्रॉब्लम ऑफ द आइडेंटिफिकेशन। जैसे तीर्थ हाली लोकल वैरायटी है, टाल वैरायटी है दैट इज टू 6 to 7 ईयर फॉर इट्स बियरिंग ऑफ द फ्रूट। मीडियम साइज ऑब्लॉन्ग नट्स इसमें होते हैं, ड्रूपिंग ब्रांचेस है, ब्रांच लटकी हुई होती है, सुटेबल फॉर द टेंडर प्रोसेसिंग के लिए, सुटेबल फॉर द मालानंद एंड मैदान एरियाज के लिए। तो एवरेज यील्ड इज 2.6 केजी पर पाम है दैट इज टाल वैरायटी। ठीक है ये मीडियम लोकल है, मीडियम साइज वैरायटी है, इसमें देख रहे हो आप तो इसमें प्लेट्स भी लगा रखा है मैंने, राउंड नट है, इरेक्ट बंचेस होती है, 5 to 6 ईयर फॉर द बियरिंग, सुटेबल फॉर द मैदान एरियाज के लिए है, सुटेबल फॉर टेंडर प्रोसेसिंग के लिए। एवरेज यील्ड 2.6 केजी पर पाम है, लेस ससेप्टेबल फॉर द इसमें एक डिसऑर्डर होता है दैट इज हेमोडेजी करके एक डिसऑर्डर है जो दैट इज डिसऑर्डर ऑफ द अरेका नट। एक साउथ कैनरा लोकल है, टाल वैरायटी है, बिग साइज राउंड शेप्ड नट इसमें आते हैं, सुटेबल फॉर छाली के लिए, सुटेबल प्रिपरेशन के लिए है। एवरेज यील्ड 2 केजी पर पाम है, सुटेबल फॉर द कोस्टल एरिया के लिए सुटेबल है। मोहित नगर आप देख रहे हो, मोहित नगर में इसमें दैट इज द टाल वैरायटी लोकल वैरायटी फ्रॉम द वेस्ट बंगाल की लोकल वैरायटी है, राउंड टू ओवलोंग मीडियम साइज नट इसमें होते हैं। ठीक है दैट इज सुटेबल फॉर द चाली प्रिपरेशन एंड एवरेज इन 3.6 केजी पर पाम दैट इज इट्स द सेटिंग ऑफ द नट्स एंड द बंचेस। ओके सुटेबल फॉर द कोस्टल एंड मैदान बेल्ट के लिए। अभी देखो कोई स्टूडेंट ओवर है, एक टाइम पे आपको सेम टाइम पे ज्वाइन करना चाहिए, आप एक एक करके ज्वाइन करके कोई गलत सिस्टम आप लोगों ने बना रखा है ना, तो आपको टाइमली अब 2 बज गया तो 2 बजे के बाद आपको तुरंत ज्वाइन करना चाहिए, क्लास का टाइम होता है, तो आप ऐसा नहीं आप पूरे घंटे ज्वाइन करते रहते हैं। इम्प्रूव वेराइटी मंगला आप देख रहे हो, इम्प्रूव वेराइटी है, मीडियम साइज ट्री होता है, स्टार्टेड बियरिंग 4 to 5 ईयर से स्टार्ट कर देता है। एवरेज इज 3 केजी पर पाम है, सुटेबल फॉर द छाली प्रिपरेशन के लिए, रिकमेंडेड फॉर द कोस्टल बेल्ट के लिए रिकमेंडेड वैरायटी मंगला। ठीक है
सुमंगला, ये आप देख रहे हैं सुमंगला वेराइटी, टाल वेराइटी, मीडियम साइज और ब्लॉन्ग नट होता है, दैट इज टू 5 to 6 ईयर टू नीड फॉर इट्स बियरिंग एंड टू एवरेज यील्ड 3.18 केजी पर पाउंड, सुटेबल फॉर छाली कल्टीवेशन, रिकमेंडेड फॉर द पोस्टल बेड के लिए रिकमेंडेड है। श्रीमंगला इंडिया को देख लो, श्रीमंगला टाइप टाल वेराइटी है, बिग साइज राउंड नट सुटेबल फॉर द छाली कल्टीवेशन, रिकमेंडेड फॉर द पोस्टल बेड के लिए रिकमेंडेड है, 3.28 केजी पर पाउंड दैट इज टू रिकमेंडेड। दैट इज यहाँ पर आप देख रहे हो, तो इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। थरवान मंगला है करके BTL 12 वेराइटी है, रेगुलर बियरर है, हर साल इसमें फूटिंग होती है, दैट इज कंसिस्ट इल्डर है, विद द होमोजीनियस पॉपुलेशन है, टी आर सेमी टाल टू टाल है, हैविंग द पार्शियली ड्रूपिंग नेचर इसका, दैट इज एक्सपेक्टेड ड्रूपिंग नेचर होता है, एवरेज नंबर ऑफ द बंचेस पर पाम 3.9 होता है, पोटेंशियल यील्ड दैट इज 6.28 पर ईयर पर पाम, दैट इज एवरेज यील्ड दैट इज 3.88 एंड रिकमेंडेड फॉर रीजन एरिया फॉर द कल्टीवेशन दैट इज टू बेस्ट वन फॉर द रेगुलर बियरर। SAS 1 है टाल टाइप रिलीज बाय द UAS धारवाड, यानी यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर साइंसेज धारवाड से निकाली गई वेराइटी है, मीडियम साइज राउंड नट होता है, एवरेज यील्ड 4.60 केजी पर पाउंड होता है, सुटेबल फॉर द बोट टेंडर प्रोसेसिंग एंड छाली टाइप का होता है, रिकमेंडेड फॉर द नॉर्थ कैनरा एंड टू द मालनंद एरियाज के लिए रिकमेंडेड। बेटल अरेका हाइब्रिड वन है, दैट इज टू हाइब्रिड बिटवीन द दैट इज हरिहाली ड्वार्फ एंड टू सुमंगला से क्रॉस करके डेवलप किया गया है, ड्वार्फ टाइप रिड्यूस कैनोपी होती है इसमें, सुपीरियर इम्पोजिशन ऑफ द नोड्स एंड टू द स्टेम गिव्स टू द मैकेनिकल सपोर्ट टू द प्लांट्स, एवरेज यील्ड 2.54 केजी पर ट्री होता है, दैट इज स्पेसिफिक रिकमेंडेड फॉर द सीड प्रोडक्शन के लिए हम इसको रिकमेंड करते हैं। इसमें बेटल अरेका हाइब्रिड 2 है, BTLAH सेकंड द्वार वेराइटी रिलीज बाई द CPCRI बेटल के, सेंट्रल प्लांटेशन क्रॉप प्रोसेस इंस्टीट्यूट CPCRI का पूरा नाम है, बेटल में है, तो मीडियम साइज राउंड नट होता है, सुटेबल फॉर द छाली प्रिपरेशन के लिए सुटेबल है, और एवरेज यील्ड 2.64 केजी पर पाउंड है, रिकमेंडेड फॉर द कोस्टल बेल्ट के लिए रिकमेंडेड है। ठीक है, राइजिंग ऑफ सीडलिंग, ये तो आपके वेराइटल डिस्क्रिप्शन हो गए, हाउ कैन यू डेवलप द नर्सरी ऑफ अरेका नट, तो आप मोस्टली लोग नर्सरी दे आर डेवलप्ड बाय द सीड, सीड्स के द्वारा ही हम डेवलप करते हैं, तो अरेका नट इज प्रोपगेट ओनली बाय द सीड, दैट इज टू बेस्ट वन फॉर द ग्रोइंग ऑफ द अरेका नट सीडलिंग्स। तो देयर आर द 4 स्टेप टू सिलेक्शन ऑन राइजिंग ऑफ द अरेका नट सीडलिंग, सिलेक्शन ऑफ द मदर प्लांट, सिलेक्शन ऑफ द सीड नट्स, जर्मिनेशन एंड राइजिंग द सीडलिंग एंड सिलेक्शन ऑफ द सीडलिंग, देयर आर सम कॉन्सेप्ट ऑफ द सिलेक्शन ऑफ द, तो जो बेस्ट वन होता है सुपीरियर क्वालिटी ऑफ द क्लोन्स और दे आर सीडलिंग्स दे आर सिलेक्टेड फॉर द प्लांटेशन। ओके, सिलेक्शन ऑफ द मदर प्लांट, मदर प्लांट्स है दैट टू बेस्ट वन, तो दे हैव टू अर्ली बियरर हो, रेगुलर बियरर हो, हैबिट दैट टू लार्ज नंबर ऑफ लीव्स पर क्राउन एंड शॉर्टर इंटरनोड्स, बड़े बड़े इंटरनोड्स होंगे तब भी टूटने का खतरा रहता है, तो दैट इज टू मिडिल एज्ड पाम अप टू 30 इयर्स ऑफ द एज एंड सेलेक्टेड मदर प्लांट, दिस इज द गार्डन ऑफ द मीडियम मैनेजमेंट, ज़्यादा मैनेजमेंट की जरूरत भी ना हो ऐसा हम इसको सिलेक्ट करते हैं। ठीक है, नर्सरी के लिए कॉमर्शियल प्रोपगेशन नर्सरी के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल टू एरिया इज सिलेक्टेड फॉर द नर्सरी प्रिपरेशन, सो प्लांट शुड बी इन द हाइट यील्डिंग अर्ली फूड सेट टू द नर्सरी एंड आफ्टर दैट टू कलेक्शन द फुल राइप नट्स एंड टू हैव टू द बास टू द सीड एंड टू हैव जर्मिनेट इन द नर्सरी, तो सीड शोन इन द वर्टिकल पोजिशन इन द नर्सरी। ठीक है, तो जर्मिनेशन सीड विद द 45 डेज टू 3 मंथ्स एंड टू आफ्टर देन टू 2-3 लीफ स्टेज यू हैव ट्रांसफर टू द सेकंड नर्सरी एंड टू एंड द 12 टू 18 मंथ ऑफ द सीडलिंग दे आर रेडी फॉर द प्लांटिंग इन द फील्ड, तो 2.7 by 2.7 मीटर इज द स्पेसिंग टू रिकमेंडेड फॉर द अरेका नट कल्टीवेशन। ओके, सो यू हैव टू सी हियर टू द प्लांटेशन ऑफ द अरेका नट, द पिट साइज इज द 90 cm क्यूबिक सेंटीमीटर के हम पिट साइज बनाते हैं, स्पेसिंग 1.25 by 1.25 में या 3.6 by 3.6 दे आर रिकमेंडेड ऑन द प्लेस एंड एरिया एंड क्लाइमेट। ओके, तो द प्लांटिंग सिस्टम स्क्वायर मोस्टली जनरली क्या होता है, स्क्वायर सिस्टम इज द मोस्ट कॉमन मेथड ऑफ द सिस्टम ऑफ प्लांटिंग, दे आर यूज बाई द फार्मर्स,
फार्मर इसी सिस्टम का यूज करते हैं। जैसे मल्टी टायर सिस्टम क्रॉपिंग सिस्टम होता है तो प्लांट टाइम मोस्टली दे हैव टू द रेनी सीजन में लगाते हैं या मई टू जून, दैट इज टू प्रेफर द क्लाइमेट, जैसे क्लाइमेट हमारे पास हो। मल्टी टायर क्रॉपिंग सिस्टम और स्प्लर सिस्टम दे हैव टू द टू सिस्टम दे आर यूज्ड इन प्लांटिंग ऑफ द एपिकल क्रॉपिंग। तो इंटरकल्चर में जब तक हैव टू द इनिशियल स्टेज हैव टू नो अर्निंग फ्रॉम द अर्कनेट टू यूज इन बिटवीन ऑफ द डिफरेंट वेजिटेबल एंड फ्लर क्रॉप दे हैव टू द फूड क्रॉप आल्सो दे आर ग्रोन इनसाइड ऑफ दिस वन। सो द हैवी सॉइल चैनल शुड बी हैव टू बी लीस्ट 30 सेंटीमीटर। सो द पाम आर हाईली सस्पेक्टेड फॉर द सन स्क्रॉचिंग, ठीक है। सो दे आर राइजिंग का इनिशियल स्टेज टू मेक फॉर शेड। सो द क्रॉप दैट इज द बनाना है दैट इज ग्रोन इनसाइड बिटवीन द रो for the early for excess income of the farmers, okay. So manuring to have to in the cultivation of the arica nut to have to 100 to 40 NPK that is to recommended for the kg per hectare, okay. So that is compost also they have to use for the 12 kg per plant FYM or decomposed FYM they are used for. So 100 kilogram nitrogen, 40 kilogram potash or 80 40 kilogram phosphorus then need for the 1 hectare. Irrigation, that is to mostly they are growing area is the coastal side to have to not to need for more water but to for in the dry condition 4 to 7 days intervals to need the water. So 175 liters per palm to it is recommended in the hot and dry areas, okay. So that is fertigation instruments that to the CPRI to also to use for the drip system of irrigation and use for the fertigation fertilizer in liquid form. कवर क्रॉप में मिमोजा है दैट इज टू यूज फॉर दिस वन एंड दैट इज इन अप्रैल मई में यू हैव टू यूज फॉर द कवर क्रॉप के रूप में। मिक्स क्रॉपिंग में अरेका नट विद द कोकोनट और इन द क्रॉप रोटेशन 1:1 रेशियो में इसको लगा सकते हैं 2.7 by 2.7 मीटर पर, ठीक है। मिक्स क्रॉप में पेपर भी लगा सकते हैं, ककोआ है, बनाना है, लाइव हैंड बिटल पाइन दे आर आल्सो। आपको मालूम है साउथ में आपका ब्लैक पेपर बहुत ज़्यादा होता है तो इसी ये बीच में स्पेस होता है इसमें हम ब्लैक पेपर लगा देते हैं, ठीक है। आप देखो देखे और चार्ट देख रहे हो ये 3x3 पर लगा हुआ है। हार्वेस्टिंग के लिए दैट इज टू हार्वेस्टिंग इन द मंथ ऑफ जून टू जुलाई द हार्वेस्ट ऑफ द क्रॉप नवंबर टू मार्च एंड टू 45 to 50 डेज इंटरवल टू पैकिंग ऑफ द नट for the tree picking, okay. So harvesting by the climbing long bamboo pole or sharp sickle are used for the cut the spadex from the tree, okay. Climbing mechanical harvesting and bamboo poles they are used for also the harvesting. So अब तो mechanized harvesting हो गया, machine आ गई, इस पर चढ़ जाते हैं। नहीं तो चढ़ना इसके लिए बहुत स्टेम पतला होता है, चढ़ना भी बहुत होता है for the climbing, बहुत मुश्किल होता है इसमें चढ़ पाना, ठीक है। There are two different stages of the 10th year of the plant to 10 kg per nut per tree. You have to their harvest and to अब देख रहे हो बीच में बहुत सारी महिलाएं बैठी हुई हैं इसमें और they have to harvest the spadex of the arica nut and transport it sent to the farmers market for the transportation. Okay. These two stages that is to another plates to send here to the arica nut. Let's go here. That is here, they are very clear here for the classified under blue bird. Yeah, imagine mesocarp, endocarp, very clear. Okay, so kernel endocarp is due to the arica nut. They are used for them. Sheet endocarp, hardy nature होता है, आपने देखा होगा, सुपारी hardy होती है. So preparation of the arica nut to that is to how can you prepare the arica nut? First of all, to collect the fresh fruit and that is keep in the water and that is to that is clean and pass and to discoloration of the husk and full smell color to have been done. So notable removal of the foul smell to 0.1% is mein sodium benzoate milte hain aur 0.2% hai KNO4 or sulfuric acid to have to removal of the hard coat on the sheet or the fruits after then to pass of the arica nut. So we have to see here to the processing after the treating of the fruit, that is to ripe fruit and dry for 35 to 40 days. After then to 12% moisture we have stored in the cool places, that is to in the proceeding of the arica nut. Okay. So also they have to preparation of the dry nut also to reduce the moisture after the cleaning.
there are the different methods of areca nut. Tender nut, the husk that cut into the coat and boiled with the water, and after then to coat it with the garlic 3-4 times. That is to after then to dry it. That is the process. Many process we are used to only for the dry nut. That is after then to clean wash and dry up. 13% moisture essential for it students. यूज ऑफ द रिकनट बाई प्रोडक्ट में टेनिन्स बनाते हैं 30-37% टेनिन्स होता है इसमें दैट इज टू एडिशिव इन द पॉलीवुड गुड दैट इज फूड कलर के लिए डाइंग के लिए यूज फॉर दिस क्लोथ और लेदर कलरिंग के लिए इसको यूज करते हैं फैट 8-12% इसमें होता है एल्कलॉइड 1.5% होता है रिकनट हस्की भी इससे बनता है और स्टीम एंड लीफ शेक दे हैव टू आल्सो यूज फॉर बास्केट रूलर ट्रे कप एंड डिफरेंट प्लेट्स दे आर आल्सो प्रिपेयर बाय द स्टेम्स तो इंसेक्ट पेस्ट एंड डिजीज में आप ये गो टू द है टू द माइट्स वेरी सीरियस फॉर दिस कल्टीवेशन ऑफ द रिकनट सो डोकोसॉल 0.05% टू स्प्रे टू 3 times इन ए क्रॉप so that to the kill the mites or they have inactivate of the mites or that spindle bug also have to the very serious insect to that is to damage the stem and leaves and fruit so for it 2 gram they have to use for the controlling of the that is to spindle bug disease mein that is koli roga hai mahali roga ya koli roga ke naam se jante hain isko that is phytophthora अरीके के दैट इज टू कल्चर ऑर्गेनिक तो यूज फॉर 1% फोर्टिफाइड दैट इज बोडस मिक्सचर बीएम लिखा हुआ है बीएम मीन्स बोडस मिक्सचर फोर्टिफाइड 1% का सॉल्यूशन 45 days के इंटरवल पर हम इसको स्प्रे करें टू कंट्रोल द महाली कोली रोग बट रोड के लिए फाइटअप हो रहा है पानी हो रहा है इसको 1% बोडस मिक्सचर से हम इसको कंट्रोल कर देते हैं दैट इज गोनोडर्मा आल्सो गैनोडर्मा को लुसिडम that is lucidum that is to use for the cap and 0.3% for drainage in the soil to check the Ganoderma and yellow leaf that is to that is mycoplasma se hota hai yellow leaf dekh rahe ho micro yellow leaf ho jata hai to remove the affected leaf ko nikal dete hain jala dete hain isse hum isko control kar lete hain theek hai chewing from the areca nut have to different products they are available in the market this is the by product of the areca nut गुटका भी इसमें गुटका जो आता है गुटका प्रोडक्ट दैट इज टू आल्सो द बाई प्रोडक्ट ऑफ द अरेका नट सुपारी है ठीक है च्यूइंग मटेरियल दे मोस्टली दे कम फ्रॉम द अरेका नट सो सारे के सारे अरेका नट से आता है क्या इसका फ्यूचर थ्रस्ट क्या है दैट इज रेसिस्टेंट जर्मप्लाज टू नीड फॉर येलो लीफ डिजीज के लिए हम रेसिस्टेंट जर्मप्लाज डेवलप करें ठीक है identify the need for the that is enrichment germ plasm that is regeneration through the tissue culture proceeding is become hai that is need for tissue culture for develop the disease free plant okay so that is climbing tree is a problem so that think about the dwarf plant to need for this one okay wo bahut lambe hote hain 10-15 meter tak chale jate hain to dwarf plant to need for the cultivation so that is to that is future trust and also have to the coloring agents also develop ingredient to the toothpaste and to chewing gum also the prepared by the this the areca nut okay so that is to enough literature related to the cultivation of the areca nut areca nut to belong to the family arecaceae okay so any questions related to this one to ask me for this one so anyone to ask कुछ आपको पूछना है अरेका नट कल्टीवेशन में मंगला सुमंगला श्री मंगला ये तो बिल्कुल सिंपल वैरायटी है ठीक है ना याद कर सकते हो हाई डेंसिटी और नॉर्मल प्लांटिंग दोनों पर इसका मोस्टली सुपारी के लिए हम इसका पैदा करते हैं कलरिंग एजेंट भी बनाते हैं डिफरेंट जितने भी बाई प्रोडक्ट चूइंग प्रोडक्ट हैं सब में मिलाया जाता है ठीक है मोस्टली गुटका तो फेमस है इस समय गुटका में बहुत ज़्यादा सुपारी डाला जाता है तो और किसी को कुछ क्वेश्चन करने हो पूछना हो उसमें तो कुछ पूछ सकते हो एनीवन करमनाथ बताओ कुछ जानकारी चाहिए हेलो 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 तो ये क्रॉप है ना आपके लिए दो क्रॉप की प्लांटेशन हो गई है आपको एक तो आपका एक मॉर्निंग पढ़ाया था और एक ये दूसरी क्रॉप हो गई तो दोनों क्रॉप को कैश्यू नट को और इसको पढ़ने हैं आपने और भी कोकोनट भी पढ़ा दिया शायद आपको ठीक है तीन क्रॉप यहाँ हो गई और टेम्परेट में आप एक दो क्रॉप बचा है सब ट्रॉपिकल सारी क्रॉपिंग हो गई है
तो आपके ए लॉट ऑफ लिटरेचर फॉर लर्निंग, बहुत सारा लर्निंग के लिए लिटरेचर आपके पास अवेलेबल है, तो आप तैयारी करके आप तैयार कर सकते हो, ठीक है। अभी 3-4-5 लेक्चर और मिल जाएंगे, तो इसमें जो रह गया है लेक्चर कम्प्लीट है। हाउ आई थिंक 5-6 प्रैक्टिकल एक्सरसाइज है टू इन योर प्रैक्टिकल रिकॉर्ड, तो 1 or 2 और करा देंगे, तो दैट इज 7-8 प्रैक्टिकल सफिशिएंट फॉर योर कोर्स, ओके। और कोई एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस, एनी क्वेश्चन? अरे आपने कुछ पूछा करो, पूछ के नहीं तो हमें भी तो कुछ पता चले, हमें भी कुछ आप लोगों से सीखना पड़े। चुपड़ी पड़ी खूब खाते हो, गुटका बुटका खाते हो, तो कुछ उसमें कुछ जानकारी चाहिए होगी थोड़ा बहुत। सर आवाज तो जा ही नहीं रहा, कैसे? स्टूडेंट है मोस्टली चुपड़ी, इसलिए यूज करके। पुराने में, पुराने समय में क्या हो, तो बुजुर्ग लोग अपने उससे शरीफा से काटते रहते थे इस तरह से, अब काट सर सुनते ही नहीं हो आप बीच में। मोस्टली मुस्लिम समुदाय में ये पान का बहुत ट्रेडिशन है, और उसके साथ सुपारी भी वो काटते रहते घर में बैठे बैठे, और उसमें पान काटते रहते हैं। तो मोस्टली क्या है, ओनली द ऑब्जेक्ट फॉर द हैव टू स्टिमुलेशन, स्टिमुलेंट है, और उसमें जो स्टिमुलेशन का काम करता है, इसमें जो मादक पदार्थ पड़े होते हैं, मादक पदार्थ टेनिंग्स होते हैं, दे हैव प्रोवाइड टू स्टिमुलेशन। और कोई क्वेश्चन करे, कोई एनी वन क्वेश्चन? करमनाथ कुछ पूछ रहे हो? सर आवाज नहीं जा रहा ना आपका, मेरा आप तक। ठीक है, तो आप तैयारी करें, आपकी आवाज नहीं आ रही, करमनाथ की आवाज किसी का नहीं जा रहा है मेरा, तो इसको आप तैयार करें, नहीं आ रहा सर। एनी प्रॉब्लम है, आप कभी भी किसी समय सोने के, हमने 9-10 बजे के बाद ही सोता हूँ, 10 बजे के बाद, इससे पहले कभी भी कुछ भी पूछ सकते हो, ठीक है ना? हम तो हमेशा तैयार कर रहे हैं सर, समझ भी नहीं आ रहा है, उनकी मैरिटल डिस्क्रिप्शन का, साइकोलॉजी, उसकी बॉटनी वगैरह जो है, तो सर जी आप रुक के सुन तो लो एक बार, बहुत अच्छा है, बड़ा एग्जाम देना, ठीक है? ठीक है, थैंक यू फॉर, समझ नहीं आ रहा है, आप अच्छी तरह से पेशेंस के साथ सुने, ओके, तो हम क्लोज करते हैं इसको, ठीक है? क्लोज कर दो सर।